वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा। मेरे साथ अनुज है। अनुज एक शेफ है और इसकी कमर दर्द के साथ साथ टांग में दर्द जा रहा है, जो कि रेडिएशन और जनरली शैटिका की निशानी होती है, तो शैटिका है। अब आप जानते ही होंगे कि जो भी लोग ज्यादा देर खड़े होकर काम करते हैं, और हमने देखा कि रेस्टोरेंट होटल्स में जितने भी किचन में काम करने वाले लोग होते हैं सबसे ज्यादा इस चीज से ग्रस्त होते हैं। अनुज, अपनी और दिक्कत बताओ कि जो लोग रेस्टोरेंट में या होटल में काम करते हैं उनको भी सेम दिक्कत हो तो क्या करें, क्या दिक्कत है, पहले तो अच्छे से समझाओ। बैक में प्रॉब्लम आती है। कमर के नीचे से। हाँ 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 हाँ। और उसकी वजह से यहाँ से पहुँच जाते हैं। और टांग में भी तो जाता है, टांग में चले जाते हैं। हाँ, झंझनाहट होता है। हाँ, तो जब तुम सुबह किचन पहुंचते हो, दोपहर में किचन पहुंचते हो, तब सुबह से चालू हो जाता है? हाँ, जैसे जाते हैं तो रास्ते में चला जाता है, बाकी तो चला रहता है पूरे दिन रहता है। और रात को कितने देर काम करते हो? रात को 11-12 बजे। तो खड़ा रहते बहुत मुश्किल होता होगा। मुश्किल हो जाता है। सही। दवाई लेते हो? दवाई हाँ, वैसे पेन किलर वगैरह। कब से खा रहे हो पेन किलर? ये अभी 1 साल हो चुका है। पेन किलर खा रहे हो लगातार? हाँ, कभी खा लेते जब दर्द ज्यादा हो जाता है। अच्छा, और क्या इलाज कराया दवाई के अलावा? थेरेपी, बीच में थेरेपी कराई थी, जब कराओ थेरेपी तो ठीक है। उसके बाद 2-4-10 दिन ठीक रहता है, फिर 2 दिन रहता है, फिर उसके बाद वही हालत वापस चालू हो जाता है। तो मैंने इनके लिए इंसोल बना के दिए हैं, क्योंकि ये राइट पांव पे ही वजन डाल के खड़े रहते होंगे, तो जब भी इनका एक पोस्चर बन गया होगा कि एक टांग पे ही वजन डाल के खड़े रहना है, उसी टांग पे इनकी नस दबना शुरू हो गई है। मैं इनके एडजस्टमेंट दिखाता हूँ। नीला छोड़ो, नीला छोड़ो, नीला छोड़ो। बंद कर देंगे, मेरा करवट ले लेंगे। मेरा करवट ले लो, करवट ले लो पूरा। पकड़ लो, लंबी सांस बहुत टाइट होगी। आप इस तरफ आ जाओ। मोड़ लो, इजी, छोड़ लो। ऐसे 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 रखो, हिलो मत। इजी, ब्रीथ आउट करो, सीधा लेटो, सीधा सीधा। ऊपर जाओ और ऊपर हो जाओ। खड़े होके देखो कैसा लग रहा है। सही लग रहा है थोड़ा सा ना। तो दोस्तों, आज इसका पहला सेशन है और ये अभी 4-5 दिन हमारे पास और आएगा, तो जाते समय आपको इसका लास्ट वीडियो में इससे पूछेंगे कि कितना ये बेटर हुआ है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग अस।